ये है मेटल गाइस डिटेक्टर। अगर चलो वीडियो खजाना अच्छा ढूंढते लगे हैं। इस जंगल में तो तो मुझे चैनल को टैब और फोन मिला था, सब्सक्राइब देखता हूँ आज करना, क्या मिलता है। और मिल भी गया, देखता वीडियो हूँ क्या को है। लाइक ये करना, क्या चीज है। इसके मैजिक साथ विद कुछ और मिला साइंस है। चैनल जल्दी से को घर पे सपोर्ट जाता करना। हूँ। अरे भैया ये क्या आप चीज है, लोगों ये के तो लिए कुछ अलग साइंस चीज से लग रहा है। और रिलेटेड इसके ऐसे साथ ही इतना सारा वीडियो कार्ड क्यों है, हमारे उनो कार्ड चैनल है पे क्या सारे। देखने इसको को चला के मिलेंगे। देखता हूँ। ये तो चल ही नहीं ग्रीन रहा। अब स्क्रीन इसका वीडियो करूँ तो करूँ देखने क्या। के लिए, अरे यार, अरे हाँ चलो इसको खोल के देखता है। नई नई अरे देखा, जानकारी फिर की से लाइक वीडियो करना भूल गए। देखने जल्दी के से लिए लाइक कर दो, प्लीज देखो सपोर्ट कितना मजा माय आता है। मैं यूट्यूब इसको चैनल खोलता हूँ, तब मैजिक तक विद आप लोग साइंस। चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बस एक बटन ही तो दबाना है। आखिरकार इसमें प्रॉब्लम लव क्या यू है। अरे यार, गाइस, इसमें तो कोई बैटरी नहीं है। मेरे पास एक ऑल द कैपेसिटर है, बेस्ट। इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। इसको पहले की तरह लगाने के बाद इसमें जो एनिमल का पिक्चर डलता है वो प्लीज बोलने लगता है सपोर्ट और मी एनिमल का मैजिक आवाज विद भी आता है। ये चीज साइंस आपको भी चाहिए तो चैनल। यहाँ पे क्लिक करो।